अगर आपके पास Xiaomi 15 सीरीज़ का कोई सा भी फ़ोन है तो उसके अंदर आप अपने फ़ोन में डायल पैड टोन हो या फिर टच साउंड हो, इसको कैसे बंद कर सकते हैं। यानी कि किसी भी चीज़ को आप टच करते हो टिक टिक की आवाज़ आती है या फिर जब भी आप नंबर मिलाते हो टू टू की आवाज़ आती है, तो उस साउंड को आप अपने फ़ोन में कैसे बंद कर सकते हो। तो सबसे पहले आपको जाना है सेटिंग पे। यहाँ पे आपको दिख जाएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इस पर आपको टैप कर लेना है, नीचे की साइड जाना है। तो यहाँ पे आपको दिख जाएगा एडिशनल सेटिंग, इस पर आपको टैप कर लेना है। नीचे की साइड यहाँ पे आपको दिख जाता है सिस्टम साउंड्स। फर्स्ट पे आता है आपका डायल पैड टून्स, इसको जाके बंद कर लेंगे। जब भी आप नंबर मिलाओगे तो टू टू की आवाज़ आती है, तो बंद कर लेंगे तो वो आवाज़ नहीं आएगी। बाकी टैप साउंड है, यानी कि किसी भी चीज़ को आप टच करते हो तो टिक टिक की जो आवाज़ आती है वो आपके फ़ोन में आना बंद हो जाएगी। बाकी है प्ले साउंड व्हेन लॉकिंग डिवाइस, यानी कि अगर आपका ये ऑन रहता है तो आप जब भी अपने फ़ोन को लॉक करते हो तो आपका फ़ोन लॉक के टाइम पे भी आवाज़ करता है। बाकी ये है स्क्रीन शॉट साउंड, तो इसको जाके आप इनेबल कर लेंगे, ये आप पे डिसाइड करता है। बाकी ये भी दिखेगा अनइंस्टॉल ऐप्स, इसको भी जाके आप इनेबल कर लेंगे, इससे ये पता चल जाता है कि आपका इस ऐप इंस्टॉल हुआ है या अनइंस्टॉल हुआ। बाकी डिलीटिंग आइटम है, यानी कि किसी चीज़ को आप डिलीट करोगे तो उसका एक साउंड आता है, तो इसको भी जाके आप इनेबल कर लेंगे। मतलब कि 4 ऊपर नीचे से आपको ऑन करना है, बाकी 3 ऊपर का बंद करके रखना है। तो इस तरह से आप अपने फ़ोन में कर लेंगे। बाकी अगर वीडियो अच्छी लगेगी तो लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।